पुलिस जीप गांव में तेजी से रुकती है। टीलू का बेटा जैसा कुत्ता और पुलिस अफसर धीरे से दरवाजा खोलकर उतरता है। उसके कदम भारी है, दिल टूटा हुआ। घर के अंदर प्रवेश करते ही रोने की आवाजें उसे घेर लेती है। वो दौड़कर कमरे में जाता है जहां सफेद चादर में लिपटे उसकी माँ टीना और पिता टीलू शांत पड़े हैं। वो घुटनों के बल बैठ जाता है, दोनों के हाथ पकड़कर फूट फूट कर रो पड़ता है। कट संस्कार स्थल पर चिता जल रही है। टीलू का बेटा लकड़ी उठाकर अंतिम रस्में निभाता है। आग की रोशनी में उसकी पुलिस वर्दी चमकती है, लेकिन उसके अंदर सिर्फ दर्द और खालीपन है। आखिर में वो हाथ जोड़कर धीमे से कहता है, माँ, बाबूजी, हमेशा मेरे साथ रहना।